दोस्तों, तिल से रोग निवारक उपाय जानने के लिए चैनल को लाइक करें। तिल की छाया शुष्क कोमल कोपलों 125 से 250 मिलीग्राम को प्रतिदिन खाने से पथरी गल कर निकल जाती है। तिल पुष्पों के 1 से 2 ग्राम क्षार में 2 चम्मच शहद और 250 मिलीलीटर दूध मिलाकर पिलाने से पथरी गल जाती है। 125 से 250 मिलीग्राम तिल पंचांगो भस्म को सिरके के साथ प्रातः समय भोजन से पहले खाने से पथरी गल कर निकल जाती है। तिल और मिश्री को उबाल कर पिलाने से सूखी खांसी मिटती है। दोस्तों, वीडियो पसंद आने पर वीडियो को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, फॉलो करें, लाइक करें और आयुर्वेद का प्रचार प्रसार करने के लिए आयुर्वेद अपनाएं और एलोपैथी के भारी खर्चों से बचें। वीडियो पसंद आए वीडियो को सब्सक्राइब करें, ग्रुप में भी सब्सक्राइब करें। आप सब भाइयों का धन्यवाद।